तो दोस्तों देख सकते हैं ये क्लासिक 500 सीसी है। तो इसमें हेड का प्रॉब्लम आ रहा है, हेड में बहुत ज्यादा नॉइस आ रहा है। तो इसका आज हेड को खोल के आपको दिखाया जाएगा हेड में क्या प्रॉब्लम हुआ है। इसमें हेड का गाइड का प्रॉब्लम है, सुन सकते हैं आप, साउंड को सुन के देखिए कैसा नॉइस आ रहा है। कितना ज्यादा नॉइस आ रहा है आपको सुना था, ये देख सकते हैं। ये हेड खोलना शुरू करता है, खोलने के बाद आपको दिखाता है, देख सकता है तो ये खोलना शुरू किया है। और चेहरा तो एकदम पूरा क्लियर है ना, एकदम जबरदस्त। क्या मीटर लाइट को इसका थ्रेड भी स्लिप हो चुका है, तो इसको थ्रेड भी बनवाना है। तो लेफ्ट में ले जाके इसका थ्रेड को बनवाएगा। ये देख सकते हैं। देख सकते हैं थ्रेड तो स्लिप हो चुका है, ये देख सकते हैं। ये अगर थ्रेड को भी बनवाना पड़ेगा तो इसको लेफ्ट भेजना पड़ेगा, लेफ्ट में बनता है थ्रेड। देख सकते हैं मेरा हेड निकल चुका है। हमको अभी मुझे खिलाई दी तो ये आप देख सकते हैं वेल्व को निकल चुका है वेल्व पे। अब ये वेल्व कितना ज्यादा प्ले मार रहा है यहाँ पे।
देख सकता है अभी कितना ज्यादा प्ले हिल रहा है। यहाँ से पता नहीं पड़ रहा है कितना ज्यादा हिल रहा है, देख सकते हैं। तो ये दूसरा वाला है, दूसरा वाला को भी दिखा देता है आपको। तो ये तीसरा वाला भी बहुत ज्यादा हिल रहा है, देख सकते हो कितना ज्यादा हिल रहा है। तो इसी वजह से साउंड मार रहा था हेड में। तो मेरा ये गाइड चेंज होगा, ये वाला ये गाइड चेंज होगा। क्लियर आ रहा है? गाइड को देखा नहीं दे रहा अंदर। तो ये गाइड जो है मेरा चेंज होगा, ये दोनों गाइड। इसी वजह से ये प्ले जो बहुत बहुत ज्यादा मार रहा है, देख सकते हैं। इतना ज्यादा हिल रहा है, कैमरा में शायद दिखाई नहीं पा रहा होगा अच्छा से, लेकिन बहुत ज्यादा प्ले है। इसका जो होल है वो बड़ा हो गया अंदर का, ये वाला होल जो बड़ा हो गया, उस वजह से ये नॉइस करता है, हिलता है स्टार्ट होने के बाद अंदर वाइब्रेट करता है। अभी हम इसको भेजेगा लेथ में, वहां से बन के आएगा, उसके बाद फिटिंग प्रोसेस सिखाया जाएगा। और यहाँ पे एक थ्रेड भी स्लिप है, ये चूड़ी काट गया इसका, तो ये चूड़ी को भी बनवाना पड़ेगा हमको, ये भी बनेगा लेथ में। यहाँ पे कपड़ा डाल देगा ताकि लेथ वाला इसको देख के मालूम हो जाए कि इसी का थ्रेड बनवाना है। तो ये दोनों थ्रेड मेरा बनेगा, इनको निकाल देता है। तो चलिए दोस्तों, लेथ से आने के बाद इसका फिटिंग प्रोसेस दिखाया जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं ये मेरा हेड बन के आ चुका है लेथ से। लेथ में बनवाने भेजा था इसको, तो बना के लेके आ चुका है। तो ये पहले बहुत ज्यादा ये प्ले मार रहा था, देख सकते हैं। अभी ये बिल्कुल भी प्ले नहीं है। तो इसका अंदर का गाइड को चेंज किया, ये वाला गाइड को चेंज किया, ये वाला ये गाइड को चेंज किया, नया डाला। इसका होल जो बड़ा हो गया था, ये होल जो बड़ा हो गया था, उस वजह से गाइड को चेंज कर दिया। अभी आपका ये जो प्ले जो था बेल्ट का, ये अभी नहीं मार रहा, देख सकते हैं। तो पुराना वाला में दिखाया था वीडियो में, बहुत ज्यादा हिल रहा था, इसका साउंड था बहुत ज्यादा नॉइस मार रहा था। तो अभी ये नॉइस नहीं मारेगा। तो ये गाइड भी नया डाल चुका है, ये वाला गाइड भी नया डाल चुका है आपका, ये वाला गाइड बेल्ट भी नया डाल दिया, ये दूसरा वाला भी डाल दिया। तो दूसरा वाला बेल्ट नया है, दूसरा वाला गाइड भी डाल दिया, गाइड को भी डाल दिया। इसमें भी अभी प्ले नहीं मार रहा है, बिल्कुल भी प्ले नहीं, देख सकते हैं आप। गाइड चेंज हो गया, ये वाला गाइड है और ये दूसरा वाला, इसका होल जो बड़ा हो गया था इस वजह से चेंज किया गाइड को। तो फिट करके देखता है दोस्तों, अभी नॉइस मारता है कि नहीं मारता है, आपको स्टार्ट करके दिखाया जाएगा। इसका थ्रेड भी स्लिप था, तो ये दोनों को भी बनवा दिया, देख सकते हैं। आराम से टाइट हो गया, तो पूरा स्लिप हो गया था, देख सकते हैं। अच्छे से टाइट हो रहा है, पहले स्लिप हो गया था,
ये पूरा नया थ्रेड बना दिया। देख सकते नया चूड़ी बनवा दिया इसको। ये भी सिलिप था, लेथ में नया बना दिया। तभी ये लीकेज का प्रॉब्लम था, लीकेज नहीं हो क्योंकि ये नॉट टाइट नहीं हो रहा था अच्छे से, उस वजह से ये लीकेज का प्रॉब्लम हो रहा था। नॉट पूरा अच्छे से टाइट हो जाएगा, लीकेज का प्रॉब्लम नहीं रहेगा। हेड वॉश वगैरह हो चुका है, हेड को फिटिंग कर देगा ब्लॉक में। गैस्केट में गम डाल लिया। बैठ चुका है ब्लॉक में हेड। बिल्कुल भी साउंड नहीं है, साउंड बंद हो चुका है दोस्तों।